হরে কৃষ্ণ, কারণ জপমালা হারিয়ে গেছে আমাদের মায়ের কাছে আছে, নিয়ে নেবেন। কারণ জপমালা হারিয়ে গেছে আমাদের মহারাজের কাছে, নিয়ে নেবে। আমাদের ঋষিকেশ মহারাজের কাছে আছে। হরে কৃষ্ণ, যদি কারণ মালা হারিয়ে গেছে আমাদের ঋষিকেশ মহারাজের কাছে আছে, মালাটা নিয়ে নেবে। হরি বল। হরে কৃষ্ণ অজ্ঞানতি নিরন্ধস্য, এখানে মঠের প্রাচীর পড়ে গেছে, রিপেয়ারের জন্য ওরা কিছু ডোনেশন চান, সকলে কিছু কিছু ডোনেশন দিবেন। অজ্ঞানতি নিরন্ধস্য জনাঞ্জন শলাকয়া চক্ষুরু মিমিলিতানি তস্মৈ শ্রী গুরবে নমঃ। অজানুলম্বিত ভুজৌ কনকাবদাকৌ সংকীর্তনৈকপিতরৌ কমলায়তাক্ষৌ বিশ্বম্ভরৌ দ্বিজবরৌ যুগধর্মপালৌ বন্দে জগৎপ্রিয়করৌ করুণাবতারৌ। একসঙ্গে হরে কৃষ্ণ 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 হরে হরে, হরে রাম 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 হরে হরে। আমি সর্বপ্রথম অস্মদীয় পরম আরাধ্য গুরুপাদ পদ্ম ওং বিষ্ণুপাদ পরমহংস স্বামী অষ্টোত্তর শত শ্রী শ্রীমৎ ভক্তি বেদান্ত শ্রীল বামন গোস্বামী মহারাজ এবং ওং বিষ্ণুপাদ পরমহংস স্বামী অষ্টোত্তর শত শ্রী শ্রীমৎ ভক্তি বেদান্ত শ্রীল নারায়ণ গোস্বামী মহারাজ শ্রীল ত্রিবিক্রম গোস্বামী মহারাজ এবং সমস্ত গুরুবর্গের শ্রীচরণে অনন্ত কোটি সাষ্টাঙ্গ দণ্ডবত প্রণতি জ্ঞাপন করি। তদনন্তর মঞ্চস্থ আসীন পূজ্যপাদ পরিব্রাজক মহারাজ, শ্রীবন মহারাজ, শ্রী সুধর মহারাজ, সিদ্ধান্তি মহারাজ, ব্রহ্মচারী বৈষ্ণব বৈষ্ণবীগণকে যথাযোগ্য প্রণাম এবং সাদর অভিনন্দন। আমরা গুরু বৈষ্ণবগণের আনুগত্যে করতে করতে প্রথমে এলাম জন্মদ্বীপ বা জান্নগর, ওখানে জন্ম ঋষিকে প্রণাম করে আস ধীরে ধীরে আমরা এলাম সারঙ্গ মুরারি করে আমরা এখানে এসেছি। এই স্থান হল পাঠ, এখানে এটা আবার অভিন্ন অযোধ্যা, যখন ভগবান রামচন্দ্র বনে এসেছিলেন এখানে এসেছিলেন। এই স্থানে বৃন্দাবন দাস ঠাকুর চৈতন্য ভাগবত রচনা করেন। বৃন্দাবন দাস ঠাকুর যখন উনি রচনা আরম্ভ করেছেন প্রথমে নাম ছিল চৈতন্য মঙ্গল, পরবর্তীকালে আবার লোচনদাস লিখেন চৈতন্য মঙ্গল। সমস্ত বৈষ্ণব মিলিয়ে কি করলেন, বৃন্দাবন দাস ঠাকুরের নাম গ্রন্থের নাম রাখলেন চৈতন্য ভাগবত, কারণ ব্যাসদেব যিনি শ্রীমদ ভাগবত করেছেন আর চৈতন্য যুগের ব্যাসকে শ্রীমন বৃন্দাবন দাস ঠাকুর, ইনার গ্রন্থের নাম হলো বৃন্দাবন চৈতন্য ভাগবত। উনি নিত্যানন্দ প্রভু লীলা বর্ণন করতে করতে এমন আবিষ্ট হয়ে গেছেন উনি মহাপ্রু লীলা বিশেষ বর্ণন করতে পারেন নাই। এই জন্য কবিরাজ গোস্বামী বলেছেন আমি ওনার উচ্ছিষ্ট নিয়ে এখানে বর্ণন করছি চৈতন্য চরিতামৃতম। এখানে বিভিন্ন বক্তাগণ হরি কথা বলবেন, আমি সর্বপ্রথম পূজ্যপাদ পরিব্রাজক মহাজকে অনুরোধ করি উনি ধাম মহিমা কীর্তন মুখে কিছু হরি কথা বলবেন। পূজ্যপাদ পরিব্রাজক মহান হরে কৃষ্ণ ওম অজ্ঞানতি নিরন্ধস্য
জ্ঞানাঞ্জন শলাকায় চক্ষুরুন্মীলিতং যেন তস্মৈ শ্রী গুরবে নমঃ। বাঞ্ছাকল্পতরুভক্ত কৃপা সিন্ধু ভয়বত পতিতানং পাবনেভ্যো বৈষ্ণবেভ্যো নমো নমঃ। আমরা শ্রী শ্রী গুরু গৌরাঙ্গ গান্ধর্বিকা গিরিধারী শ্রী শ্রী রাধা বিনোদ বিহারীজির কৃপা আশীর্বাদ শিরে ধারণ করে পরীক্ষা মুখে বর্তমান যে স্থানে এসেছি এটি হচ্ছে মামগাছি ও বৃন্দাবন দাস ঠাকুরের পাঠ। এখানকার মহিমা আমি একটু বর্ণনা করছি। মদোদ্রম দ্বীপ ও রামলীলা জয় জয় পঞ্চ তত্ত্বাত্ম গৌরহরি জয় জয় নবদ্বীপ ধাম সর্বোপরি মামগাছি গ্রামে গিয়া নিত্যানন্দ রায় বলে এই গো মদোদ্রম অযোধ্যা হয় পূর্বকল্পে যবে রাম হইল বনবাসী লক্ষণ জানকী লয়ে এই স্থানে আসি মহাবট বৃক্ষতলে কুটিরবা দিয়া কতদিন বাস করিল আনন্দিত হইয়া শ্রী নবদ্বীপ প্রভা রাম পরিদর্শন অল্প অল্প হাস্য করে শ্রী রঘুনন্দন কিবা দুর্ভাগ অল শ্যাম রূপ মনোহর রাজীব লোচন হস্তে ধনুক সুন্দর ব্রহ্মচারী বেশ শিরে যথা শোভা করে দর্শনে সকল প্রাণীগণ হাসি হাসি মুখ দেখি জানকী তখন জিজ্ঞাসে শ্রীরামে দেবী হাস্যের কারণ রাম বলে শুন সীতা জনক নন্দিনী অতি গোপনীয় আকাশে তো কাহিনী ধন্য কলি হবে যবে হয় এই নবদ্বীপ নদিয়ায় পীতবর্ণ রূপ মোর দেখিবারে পায় জগন্নাথ মিশ্র গৃহে শ্রী শচী উদরে গৌরাঙ্গ রূপেতে জন্ম লভিব সত্তরে বাল্যলীলা দেখিবে যেসব ভাগ্যবান করিব সে সবে আমি পড়া প্রেম দান করিব সেকালে প্রিয়ে বিদ্যার বিলাস শ্রী নাম মাহাত্ম আমি করিব প্রকাশ সন্ন্যাস করিয়া আমি যাব নীলাচলে কাঁদিবে জননী কিয় মধুর হয়ে কোলে এই কথা সুনিশ্চিত বলেন বচন জনমি জননী কাঁদাবে কেন রাজীব লোচন সন্ন্যাস করিবে কেন ছাড়িয়া গৃহিণী পত্নী দুঃখ দিয়া সুখ কিবা নেই জানি রাম বলেন প্রিয়ে তুমি সব জানো জীবের শিখাতে এবে হইল অজ্ঞান আমাতে যে প্রেম ভক্তি তার আস্বাদন এই মতে হয় সীতা বচন আমার সংযোগে দুঃখ সংঘ বলয় আমার বিয়োগে সুবিপ্রলম্ব হয় ভক্ত মোর নিত্য সঙ্গী সম্ভব বাঞ্ছয়ে মম কৃপা বসে তার বিপ্রলম্ব হয় বিপ্রলম্বে দুঃখ দেই যেই আমার কারণ পরম আনন্দ তাহা জানেন ভক্তজন বিপ্রলম্ব সে লম্ব শেষে যাবে সম্ভব উদয় সর্বপেক্ষা গতিগুণ সুখ তাহে হয় সেই তো সুখের হেতু আমার বিচ্ছেদ স্বীকার করো তুমি বলে চারিবে শ্রী গৌরাঙ্গ অবতারে কৌশলা জননী শশী দেবী অদিতি বেজেতে যার ধনি তুমি বিষ্ণু প্রিয়া রূপে ছবিবে আমার বিচ্ছেদে গৌরমূর্তি করিবে তোমার বিচ্ছেদে প্রভু স্বর্ণ সীতা করে ভজিব তোমারে আমি অযোধ্যা নগরী তার বিনিময়ে তুমি নদিয়া নগরে গৌরাঙ্গ প্রতিমা করে পূজিবে আমারে
এইগুলো কথা সীতা গোপন অতি লোকেতে প্রকাশ নাই হইবে সম্প্রতি। এই নবদ্বীপ মোর বড় প্রিয় স্থান, অযোধ্যা দি নাহি হয় ইহার সমান। এই রাম বট তুমি কলি আগমনে অদর্শন হয়ে সীতা রবে সঙ্গে। এই রূপে রাম সীতা লক্ষণ সহিত এই স্থানে কতদিন হয়ে অবস্থিত। দণ্ড করণ্য অরণ্যে গেলা কার্য সাধিবারে রামের কুটির স্থান দেখিবারে। এইখানে অযোধ্যা যখন রাম অবতারে এইখানে রাম যখন বনবাসে ছিলেন তখন এইখানে অবস্থান করেছিলেন। আর এখানে একটি বড় বটবৃক্ষ ছিল, এটা এর নাম ছিল রামবট। রাম রামের কুটিরে স্থান পাও দেখি বারে। রাম মিত্র গুহ প্রভুর ইচ্ছার বসে এই স্থানে জন্মিলেন বিপ্রের ঔরসে। আনন্দ সদা আনন্দ বিপ্র ভট্টাচার্য নাম তার, রাম বিনা শ্রী জগতে এই জানে আর। সেই দিন প্রভু জন্মে মায়াপুরে, সেই দিন সদানন্দ ছিল মিশ্র ঘরে। প্রভুর জন্মকালে যত দেবগণ মিশ্রের ভবনে শিশু করে দর্শন। পরম সাধক বিপ্র চিনে দেবগণে জানিল আমার প্রভু জন্মিল এখানে। পরম কৌতুক বিপ্র আইল নিজ ঘরে, ইষ্ট ধ্যান দেখি বিপ্র গৌরাঙ্গ সুন্দরে। সিংহাসনে বসিয়াছেন গৌরাঙ্গ রায়, ব্রহ্মাদি দেবগণ তামর দোলায়। এই স্থানেতে যখন মহাপ্রভু নবদ্বীপে জন্মগ্রহণ করেন আর সেই সময় এখানে ওই গৌরাঙ্গ এখানে দর্শন করতে পান। পুনঃ দেখে রামচন্দ্র দুর্গা দল শ্যাম নিকটে লক্ষণ বীর অনন্ত ধাম। রাম সীতা সম্মুখে ভক্ত হনুমান দেখিয়া চিত্রের হইল প্রভু তত্ত্ব জ্ঞান। পরম আনন্দ বিপ্র মায়া পড়ে গিয়া অলক্ষে গৌরাঙ্গ দেখে নয়ন ভরিয়া। গৌর প্রমা আনন্দে হরি হরি বল। এইখানে অযোধ্যা রামচন্দ্র যখন বনবাসে ছিলেন এইখানে বড় রাম বটবৃক্ষ ছিল, এর তলায় বাস করে ওরা এখানে অবস্থান করছিলেন। গৌর প্রমানন্দে হরি হরি বল। জরাউলুদ্দিন এতক্ষণ পর্যন্ত আপনারা ধাম মহিমা শ্রবণ করলেন। মার এই ধাম মহিমা সম্বন্ধে প্রেমের যে দুটো দিক, একটা সম্ভোগ বা মিলন আর একটা বিপ্রলম্ব বা বিরহ, এটা দেখালেন। এখানে যখন প্রভু রামচন্দ্র এবার বসে বসে মুচকি মুচকি হাসছেন, সীতাদেবী বলছেন প্রভু হাসছেন কেন, বলছে না কিছু না, বলে না প্রভু নিশ্চয় কিছু তো আছে বলুন। বললো আমি দ্বাপর যুগে এসে যে লীলা করবো এই কথা মনে হওয়ার জন্য হাসছি। বলে কি লীলা করবেন? তখন কি করলেন, নিজের তীরের দ্বারা একটি পাথরের উপরে অঙ্কিত করলেন কে, কৃষ্ণের বিগ্রহ। আর সীতাদেবী ওনাকে স্পর্শ করে আছেন, ওকে প্রাণ প্রতিষ্ঠা হয়ে গেল। পরবর্তীকালে ওই বিগ্রহ এখন যে আপনারা আমরা যাই ক্ষীরচোরা গোপীনাথ, এই প্রভু রামচন্দ্রের অঙ্কিত বিগ্রহ রামচন্দ্র ভগবান রামচন্দ্র নিজে করেছিলেন, পরবর্তীকালে অন্য কোথাও ছিলেন, এখন ক্ষীরচোরা গোপীনাথ নামে প্রসিদ্ধ হয়ে রেমুনাতে আছেন। গুরুদেব এই কিতুতে এখানে এই কথা বলেছিলেন। এখন আমি পূজ্যপাঠ বনমহেশকে অনুরোধ করি, আপনি বলবেন কেউ বলুন, পূজ্যপাঠ শ্রীধর মহারাজ এখানকার ধান মহিমা শ্রবণ করা হয়েছে। हरे कृष्ण। ओम ज्ञान तिमिरांधस् ज्ञानांजन शलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः।
गुरवे गौरचंद्राय राधिकाय इष्टदालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः। श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादी गौर भक्त वृंद सब अगर हाथ तुले बोलो बोलो हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम राम हर बार जोर के बोलो हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। हम लोग गुरु वैष्णव के अनुगत्य में श्रीधाम नवद्वीप परिक्रमा करते करते अभी जिस स्थान पर उपस्थित हुए हैं ये स्थान का नाम मोतो द्रुमद्वीप है। हम पहले से ही श्रवण करते हुए आ रहे हैं। अगर कोई श्री नवद्वीप धाम को गुप्त वृंदावन बताया, अगर कोई वृंदावन धाम को परिक्रमा करे उसको केवल वृंदावन धाम परिक्रमा का ही फल मिलेगा, लेकिन उसको नवद्वीप धाम परिक्रमा करने का फल नहीं मिलेगा। लेकिन अगर कोई श्री नवद्वीप धाम परिक्रमा करे तो जुगपत एक साथ में उसको कहते श्री नवद्वीप धाम का परिक्रमा तो मिल ही जाएगा, उसको साथ साथ में उसको श्री वृंदावन धाम परिक्रमा करने का भी उसको फल प्राप्त हो जाएगा। बोले ये जो स्थान है मदो द्रुमद्वीप ये वृंदावन का कौन सा स्थान है, कहते वृंदावन का ये स्थान भांडरी बैठ है। भांडरी बैठ मतलब है भा मतलब होता है प्रकाश, बट मतलब होता है कृष्ण जिस बट वृक्ष को नीचे उन्होंने दिव्य लीलाओं को उन्होंने प्रकाश किया था वो भांडरी बैठ है, जहाँ पर श्याम सुंदर कृष्ण चंद्र गोचारण करते करते जिस समय गैया ने मुंजा तभी को अंदर में प्रवेश कर गया था, जहाँ पर कंस का दूत लोग ने आग लगा दी, जहाँ पर कृष्ण ने दावा नल को जहाँ पर कृष्ण ने पान किया, और जहाँ पर श्री कृष्ण और राधा रानी को साथ में जहाँ पर मल्ल युद्ध हुआ था, एक समय ललिता विशाखा सखियों ने आए देखा कृष्ण दाम वसुदाम खेल रहे थे, बोले तुम लोग यहाँ क्या कर रहे हो, बोले यहाँ पर हम मल्ल युद्ध करते हैं, बोले मल्ल युद्ध ये वीर पुरुष का काम है, तुम लोग तो ग्वाल बाल गैया को पीछे दौड़ते रहते हो, तुम लोगों को मल्ल युद्ध क्या पता है। सखा ने कहा इतने बड़े बड़े बात करते हो तुमको पता नहीं, हमारा जो लीडर है वो कन्हैया है। ललिता देवी ने बोले हमारा लीडर तुमको पता है, बोले कौन है, बोले श्रीमती राधा रानी, बोले दोनों में कुश्ती हो जाए। इतने में कृष्ण चंद्र तो वहां पर मैदान में खड़े हुए, लेकिन जब कृष्ण चंद्र केवल श्री राधा रानी का नाम सुन लिया राधा जी को साथ में मेरे मल्ल युद्ध होएगा, और कृष्ण तो कांपने लग गए। इतने में कृष्ण का जो सखा लोग तो बोले कन्हैया तू हमारी लीडर हो, अगर तू हार गया तो हमारा नाक कान कट जाएगा। बोले भैया पता नहीं राधा रानी का नाम सुनते ही मेरे अंदर में तो खिलबिल मच रहा है, कृष्ण कृष्ण के दबा दलो भल लेंगे। इतने में राधा रानी जब एक बार केवल कुंज से निकल करके एक बार तेरसी चितवन से श्री श्याम सुंदर के देखे, अभी तक लड़ाई हुई नहीं युद्ध होने वाले, इतने में ही श्याम सुंदर वहीं पर गिर पड़े। जब गिर पड़े जितने राधा रानी का सखिया थी ना सबके सब जोर से ताली बजाए सबके सब, बोले श्रीमती राधा रानी की। इसलिए ये जो स्थान है जहाँ पर कृष्ण वेणुकूप भी जहाँ पर उन्होंने बक्सासुर तरह तरह का लीला किया है, इसलिए यहाँ आने पर वो वृंदावन धाम परिक्रमा का फल अपनी आप आपको यहीं पर प्राप्त हो जाएगा। और कहाँ का और प्राप्त हो जाएगा, नवद्वीप धाम। लेकिन यहाँ पर और एक विशेष लीला है, कहते यहाँ आने पर महाराज जी धाम महिमा पढ़ रहे थे ना, यहाँ आने पर ये अभिन्न अयोध्या भी है, क्योंकि भगवान रामचंद्र इसका नाम मोदो द्रुमद्वीप मतलब क्या है, जब भगवान रामचंद्र ने उन्होंने लीला विलास करते करते जो वनवास हो गया था, जब उन्होंने यहीं पर आए यहाँ पर विशाल एक बटवृक्ष था जिसको पहले राम बट कहा करते थे, अभी वो अंतर्ध्यान हो गए, इसी वृक्ष को नीचे बैठी करके एक दिन भगवान राम
बड़े मीठी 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 मुस्कुरा रहे थे। इतने में सीता देवी थी, बोले प्रभु आप क्यों मुस्कुरा रहे हो? बोले देखो सीते, मैं यहीं पर श्री कलयुग में श्री सचिनंदन गौर हरि बन करके आऊंगा और बन करके विश्व ब्रह्मांड को कृष्ण नाम रूपी बाढ़ में बहाते हुए निताई गौर प्रेमानंदे हरि हरि बोल विश्व ब्रह्मांड को कृष्ण प्रेम की बाढ़ में बहाऊंगा। एक दिन ऐसा होगा विश्व के सारे देश विदेश लोग यहीं पर आकर के हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे यहीं पर जन्म लूंगा। लेकिन देखो सीते एक विशेष बात, बोले बताओ। बोले जब मैं इस दिन सचिनंदन गौरव हरि बन करके आऊंगा उसी समय तो मेरी पत्नी विष्णुप्रिया भी बन करके आओगी। बोले फिर तेरे को तो शादी करूंगा लेकिन शादी करके मैं तेरे को त्याग दे करके मैं सन्यासी बनूंगा। बोले प्रभु जब शादी करोगे पत्नी, आपको पता है पति का बगैर कुछ नहीं होता। बोले जब शादी करोगे फिर मेरे को त्याग क्यों दोगे, किस लिए त्याग दोगे? बोले मैं त्याग देकर जगन्नाथपुरी जाऊंगा, तुम यहीं पर विष्णुप्रिया बन करके मेरी विग्रह को पूजा करते हुए तुम मेरे विरह में तुम रोओगे। इतने फिर सीता देवी प्रश्न करके बोले प्रभु जब आप शादी करोगे फिर तो आप मेरे को त्याग क्यों देंगे, फिर शादी मत करो, फिर शादी करके मेरे छोड़ कर क्यों जाओगे? तब यहीं पर भगवान राम ने प्रेम की जो दो पहलू है इसी विषय पर उन्होंने बताए। बोले प्रेम का दो पहलू है, एक होता है संभोग और एक होता है विप्रलंब। संभोग मतलब होता है मिलन और विप्रलंब होता है विरह। कहते देखो सीते जब एक साथ में रहते हैं, पहले कहते ना पत्नी पहले क्या लगती है, चंद्रमुखी। भले एक चंद्रमा आकाश में और एक चंद्रमा मेरे पास में, वही चंद्रमुखी देखना कुछ दिन बाद में सूर्यमुखी बन जाती है, फिर देखना वही सूर्यमुखी कुछ दिन बाद में क्या बन जाती है, ज्वालामुखी बनकर भड़कती है। हैं? इसलिए कहते क्या होता है जब एक साथ में रहो ना फिर एक दूसरे को दोष देखना शुरू कर देते हैं, लेकिन जब दूर रहते हैं फिर दोष नहीं देखते हैं, उसी भाव में डूब जाते हैं। कहते जो मिलन में क्या होता है केवल आमने सामने मिलते हैं, केवल आमने सामने मिलते हैं, लेकिन विरह में क्या होता है, बोले जहाँ नेत्र पड़े तहाँ कृष्ण स्फुरे, जहाँ नेत्र पड़ता है उधर केवल कृष्ण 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 में दर्शन होता है। इसलिए देखो भगवान की जितने सारे लीला, कृष्ण लीला को देखो, कृष्ण ब्रज में कितना दिन रहे, 10-10.5 साल तक ही रहे, तो उन्होंने वृंदावन छोड़कर कहाँ चले गए, मथुरा फिर द्वारका चले गए। भगवान राम को भी देखो उन्होंने अयोध्या में कितना दिन रहे, फिर उन्होंने कहते देखो सीते मैं तुमको वाल्मीकि आश्रम में पहुंचा दूंगा और पहुंचा करके तुम वहीं पर मेरे चिंता में डूबे रहोगे और मैं अयोध्या में तुम्हारी स्वर्ण सीता बना करके तेरे विरह में मैं भी तेरे विरह में झूमती रहूंगी और मैं श्री जगन्नाथपुरी जा करके दिन रात तुम्हारे चिंतन में मैं भी डूब जाऊंगा। क्योंकि जो विरह में क्या होता है, जब उन्होंने देखना भागवत पढ़ करके देखो जिस समय उद्धव जी को कृष्ण कहाँ पर भेजे, ब्रज में उद्धव जी को भेजे, लेकिन उद्धव जी को जो भेजे उद्धव तो पहले जाना ही नहीं चाह रहे थे, बोले प्रभु तुमको तो छोड़कर मैं रह नहीं सकता हूँ। कृष्ण क्या बोले, बोले उद्धव 1% केवल मैं यहीं पर हूँ, अगर तुम जब ब्रज में जाओगे ना देखोगे 99% मैं वहीं पर हूँ। सचमुच से जब उद्धव जी ब्रज में गए, जब उन्होंने ब्रज की, उन्होंने कैसे ब्रज गोपियों की विरह, वहाँ लता पताओं की विरह, वहाँ पर श्री राधा रानी की विरह जब उन्होंने देखे और कृष्ण विरह में राधा रानी को जो तड़पते हुए वहाँ पर कहते अनुजल्प विजल्प संजल्प, ये जो प्रेम की जब उन्होंने चीज को देखे है ना, कहते उद्धव तो आश्चर्य में पड़ गए। उद्धव जी कहते हैं भगवान से मेरे ऊपर में बड़ी कृपा की है, बड़ी कृपा की है, अगर यहाँ पर नहीं भेजते तो मैं तो सोच रहा था कृष्ण कहाँ पर मथुरा में, लेकिन देखता हूँ कृष्ण मथुरा में है ही नहीं, अगर कृष्ण कहीं हो तो कहाँ पर है, अभी तो कृष्ण संपूर्ण रूप में ब्रज में ही कृष्ण है। इसलिए देखना जो गोपी गीत है वो किस अवस्था में गोपी गीत प्रकट हुए है, कृष्ण जब रास से अंतर ध्यान हुए तभी गोपी गीत प्रकट हुई। वेणु गीत को देखो, ब्रज गोपियां ब्रज में बैठी बैठ करके कृष्ण विरह में वेणु गीत गा रही है। इसलिए जुगल गीत को देखो और भ्रमर गीत को देखो, जितने सारे गीत है किस अवस्था में गीत है, सबके सब विरह अवस्था में ही गीत है। इसलिए
भगवान रामचंद्र सीता को समझाए, देखो सीते ऊपर से तो दिखता है हम अलग हो गए, लेकिन संपूर्ण रूप में अंतर में ही हम मिलन होगा, अंतर से ही मिलन होगा। इसलिए भगवान की जितने सारे लीला देखो विरह अवस्था में ही वो लीला है। इसलिए गुरुदेव यहाँ आकर के भगवान राम की लीला में इतने गुरु जी आविष्ट हो जाते थे, इतने आविष्ट हो जाते थे, गुरुदेव सुंदर कथा सुनाया करते थे। गुरुदेव कहते थे देखो जिस समय में सीता चली गई कहाँ पर, वाल्मीकि आश्रम पर, वहाँ पर लवकुश वहाँ पर जन्म हुए। जब लवकुश जन्म हुए सीता के ऊपर में जो लांछना लगी थी वो लांछना को दूर करने के लिए लवकुश कहाँ आते हैं, द्वारक आते हैं, अयोध्या में आते हैं। और अयोध्या में आकर के सीता जी की जो विरह को वर्णना करते हैं, जिस विरह को सुन करके संपूर्ण अयोध्या वासी वो विरहात्मक सीता जी की सुन करके सबके सब मुक्त हो गए। जहाँ पर राम दरबार में लवकुश वहीं पर उन्होंने जब आए देखा भगवान राम अपना जो सीता जी मूर्ति बना करके बाम का तरफ में रखे हुए, बाम तरफ में रखे हुए, और वहाँ लवकुश देखा ये तो हमारी पूरा मैया जैसे लग रही है, लगता है कि अगर मुंह खोलेगी तो लग रहा है साक्षात सीता ही है, केवल ये मुंह नहीं खोल रही है और लग रहा है कि साक्षात सीता है। इसलिए जहाँ पर श्री इनकी भजन सुन करके राम लीला को सुन करके लक्ष्मण उनको पूछे कितना सुंदर दिख रहे थे लवकुश, बोले भैया तेरे पिता माता का नाम क्या है, तुम लोग कहाँ आए हो, बोले भैया हम लोग तो ब्रह्मचारी, ब्रह्मचारियों को पिता माता नहीं होते। देखो यहाँ शिक्षा देते हैं जो जो ब्रह्मचारी घर बार छोड़ करके आए ना, पर घर को साथ में संबंध रखते हैं, उनकी सचमुच ब्रह्मचारी को एक बार घर छोड़ने के बाद उनको घर को साथ में कोई संबंध नहीं रखनी चाहिए, नहीं तो उनको बांतासी कहते। बांतासी मतलब क्या, उल्टी करके फिर दो बार जो खाते हैं उसको बांतासी कहते हैं। जब घर छोड़े हैं ऐसे नहीं घर छोड़ करके मंदिर में आए, घर में सारे संबंध है और मंदिर का कुछ वस्तु तो घर में भेज रहे हैं, नहीं भैया ये ब्रह्मचारी को लवकुश कहते हैं। जब ब्रह्मचारी घर द्वार छोड़ देते हैं उनसे घर से कोई पिता जगत का जो पिता माता उनको पूछो तो कभी भी जगत का पिता माता का नाम उनको नहीं देनी चाहिए। इसलिए परम पिता कौन है, सही से परम बंधु सही पिता माता श्री कृष्ण चरण जयी प्रेम भक्ति दाता, वही असली पिता माता है। श्री गुरुदेव को साथ में हमारे पिता पूछे तो कौन क्या बोलनी चाहिए, पूर्वाश्रम का पिता नहीं बोलनी चाहिए, हमारे पिता श्री गुरुपाद पद्म ही हमारे पिता, लवकुश क्या देते हैं। इतने में उनके भजन को सुन करके उन्होंने झोड़ी में बड़े सुंदर हीरे जवाहरात को ला उनको देने के लिए लाए, बोले नहीं हम लोगों को जरूरत नहीं, हम आश्रम में गुरु जी के आश्रम में फल फूल से कोई अभाव नहीं, उसको हम खा लेते हैं। जब ये जब उन्होंने वापस गए इतने में सीता को बोले मैया मैया हम आज अयोध्या गए थे और अयोध्या में एक अद्भुत वहां पर राम दरबार में भगवान राम बैठे हुए थे और वहीं पर हम राम की बड़े सुंदर मन भजन सुनाए और एक विचित्र बात देखा, बोले क्या देखा, बोले राम अपना बाम पार्श्व में एक सुंदर मैया तुम्हारी जैसे एक तुम्हारी जैसे एक मूर्ति बनी हुई थी जिसको रास हुए यज्ञ कर रहे थे, मैया अगर वो बोल पड़ेगी तो ना तुम और उनमें कोई फर्क नहीं, तुम्हारी जैसे वहां पर देखा। सीता तो देख करके सुन करके उनको आंसुओं से आंसुओं की झरी बहने लग गई, मतलब राम मेरे को हृदय से उन्होंने त्याग नहीं किए, हृदय से त्याग नहीं दिया उनने, महारानी सीता को उन्होंने त्याग दी लेकिन हृदय से मेरे को भगवान राम त्याग नहीं दिए, उन्होंने हृदय से नहीं दिए। इसलिए गुरुदेव राम लीला को सुना करके इतने प्रेम में महाराज जी आंखों से गुरु जी की आंसू बहने लग जाते थे, हम तो इतना बढ़िया सुंदर नहीं चुरा पा रहे, गुरु जी यहाँ पर विभोर हो जाते थे। और ये जो स्थली है यहाँ पर श्री वृंदावन दास ठाकुर जी की जन्म स्थली, कहती है वृंदावन दास ठाकुर है कौन, बोले वृंदावन दास ठाकुर कहते ना श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु जीवे दया करी सपार सदस्यो धाम सहव करी, भगवान जब आते हो अकेले नहीं आते, संपूर्ण अपना धाम समेत अपना भक्त समेत आते हैं। जैसे कृष्णावतार में श्री वेद व्यास ने उन्होंने श्रीमद भागवत ग्रंथ को रचना की उसी तरह वही कृष्ण जब सचिनंदन गौर हरि बन करके आए वही वेद व्यास ही महाप्रभु की लीला में श्री वृंदावन दास ठाकुर बन करके आए। जैसे वेद व्यास ने उन्होंने क्या किए, बोले भक्ति जोगेन सम्यक प्रणहित अमले अपस्यम पुरुषम पूर्णं मयांच तत पात्रेय, जब उन्होंने भक्ति योग समाधि के द्वारा
उनने समाधिस्थ हुए संपूर्ण गोलक वृंदावन को उन्होंने दर्शन किया। अपश्यम पुरुषम पूर्णम, बोले पूर्ण पुरुष को दर्शन किया, बोले पूर्ण पुरुष किया, बोले अकेले कृष्ण पूर्ण नहीं, उनको बाम पार्श्व में श्री किशोर जी को भी देखा और उनको परिवेशित समस्त सखियों को, सखाओं को, ग्वाल बाल को देख करके संपूर्ण उन्होंने भागवत रचना किया। ठीक उसी तरह श्री वृंदावन दास ठाकुर भी, जिनकी पिताजी का नाम, मैया का नाम थी नारायणी, बोले नारायणी किया जो महाप्रभु का प्रसाद है, महाप्रभु प्रसाद पाते थे उनको उच्छिष्ट को ग्रहण करते थे नारायणी। इसलिए वृंदावन दास ठाकुर उनकी गर्भ में रहते समय कहते उन्होंने माता जी की, भगवान की प्रसाद को, महाप्रभु का प्रसाद को पाए। यही पर श्री वृंदावन दास ठाकुर भक्ति योग समाधि को द्वारा समाधिस्थ होकर के अभिन्न जो कृष्ण श्री सचिनंदन गौर हरि, उनको उन्होंने, उनकी कथाओं को उन्होंने श्री चैतन्य भागवत ग्रंथ रूप में, ये चैतन्य भाग महाप्रभु की ग्रंथ को प्रथम द्वितीय और अंतिम, उनको बाल्य लीला, मध्य लीला और अंतिम संन्यास लीला को इतना सुंदर रूप में उन्होंने वर्णन किया है। इसलिए चैतन्य भागवत ग्रंथ में रखा तो उसका नाम चैतन्य भागवत, लेकिन जब उन्होंने चैतन्य भागवत ग्रंथ को वर्णन करते थे, अगर उसमें थोड़ी भी कहीं श्री नित्यानंद प्रभु का अगर कोई बात आ गया, नित्यानंद प्रभु कौन है, इनकी श्री गुरुपाद पद्म, यहाँ पर श्री वृंदावन दास ठाकुर सिखाए तुम्हारी गुरु जी के चरण में कितने निष्ठा होनी चाहिए, ये चीज को उन्होंने दिखाए। जब उन्हें केवल श्री नित्यानंद प्रभु का कोई अगर थोड़ी सी हिंट आ गया ना, महाप्रभु का कथा पूरा छोड़ दिए, छोड़ करके नित्यानंद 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 पूरा नित्यानंद प्रभु का लीला वर्णना कर दी। बाद में जाकर के बोले भैया ग्रंथ का नाम ही चैतन्य भागवत है, जिसमें महाप्रभु की कथा होनी चाहिए, लेकिन महाप्रभु कथा उन्होंने छोड़ दिया, नित्यानंद प्रभु का कथा बोलना शुरू कर दिया, फिर उन्होंने श्री महाप्रभु कथा बोलना शुरू करते हैं। शिक्षा देते हैं गुरु जी के चरण में शिष्य का कितना निष्ठा होनी चाहिए। इसलिए अब आप लोग सुनेंगे, महाराज लोग बोलेंगे सारंग मुरारी कथा, कैसे शिष्य की चरित्र कैसे होनी चाहिए, ऐसे नहीं गुरु अगर कोई बात बोले भैया ये काम करो, बोले गुरु जी हमको ये पसंद नहीं है, हम तो हम दूसरे जगह पर जाना चाहते हैं, हमको ये चीज पसंद नहीं, भैया तुम गुरु बना ना, तुम शिष्य हो गया, तुम शिष्य ना तुम गुरु हो। इसलिए कलयुग का कलयुग है ना, गुरु पाना शिष्य बना बड़ा कठिन है और गुरु पाना भी बड़ा कठिन है। ये लोग बड़े सुंदर सुंदर कथा सुनाएंगे। इसलिए यहाँ पर भगवान की बड़ी सुंदर सुंदर लीला हुई, अभी वैष्णव लोग आप लोगों को यहाँ की सुंदर सुंदर कथाओं को सुनाएंगे। हम लोग बड़े भाग्यवान हैं जो गुरु वैष्णव के आनुगत्य में श्री नवद्वीप धाम परिक्रमा करते करते यहाँ स्थान पर आए। इसलिए गुरु वर्ग से हम प्रार्थना करो, कल हम बोल रहे थे ना, अगली बार जब आओगे गुरुदेव कहते थे कम से कम 10 लोगों को लेकर जाना, कितने लोगों को लेकर आओगे, जोर से बोला, कौन कौन लेकर के आएगा, हाथ उठाओ तो कौन कौन लेकर के आएगा। हाँ, इसलिए मैं नवद्वीप में, नवद्वीप में हल्ला क्या हो रहा है पता है, कहते श्री केशव जी गौड़िया मठ में 1,00,000 लोग आए हैं। कितना लोग आए हैं, कल गाड़ी में जा रहा बोले केशव जी गौड़िया मठ में 1,00,000 लोग यहाँ पर आए, इसलिए कहते रिकॉर्ड तोड़ दिया है। इसलिए हम लोग बड़े सौभाग्यवान जो गुरु जी के आनुगत्य में श्री नवद्वीप धाम परिक्रमा करने के लिए आए। ये जो स्थली है चिंतामणि है, ये स्थली में आने पर अपने आप गौरव प्रेम प्रकट होता है, गौरव प्रेम प्रकट होता है। इसलिए गुरु वर्ग हम सबको पर आशीर्वाद करे, एक दिन ना एक दिन गुरु वैष्णव का अनुगत्य में ठाकुर जी के सेवा अधिकार मिले। वंशा कल कृपा सिंधु दैव चतितानंद पावने भो वैष्णव भो नमो। जोरे उन्नो दिन जोरे खूब सुंदर देखिए, हमारे पूज्यपाद श्रीधर्मा जी कथा सुनाया ना, मैं भी टोटो में आ रहा था, बताया केशव जी गौड़ सब देकर तोड़ दिया नारायण महाराज के मठ ने। बोले बड़े बड़े राजनीति जीत के इसलिए लोग नहीं आते, कहाँ से इतने लोग आ गए, लाख भी अधिक लोग, मैं भी जब आ रहा था ऐसे सुन रहा था लोग बोल रहे हैं। और महाराज जी ने बताया कि चंद्रमुखी सूर्यमुखी ज्वालामुखी, अगर ये ज्वालामुखी लोग को महसूस होता तब छोड़ के गौड़ी मठ में आ जाते, तो आते नहीं तो ज्वालामुखी कैसे हो। और मैं कुछ जब बन भाई से अनुरोध करता, बन भाई अनुरोध करी उन्हें धाम महिमा स्थापन करा दें एखन कर। हरे कृष्ण।
गुरवे गौरचंद्राय राधिकायै तदालयै कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः वंशाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्यैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभो नित्यानन्द श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासदि श्री गौरभक्त वृंद हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे सर्वाग्रे मध्य गुरुपाद पद्म नित्य लीला प्रविष्ट विष्णुपाद अष्टोत्तर सतसमाद भक्ति वेदांत श्री पावन गोस्वामी महाराज एवं नित्य लीला प्रविष्ट विष्णुपाद अष्टोत्तर सतसमाद भक्ति वेदांत श्री नारायण गोस्वामी महाराज अभय चरण कमली अनंत कोटि साष्टांग दंडवत ज्ञापन करे तत्पश्चात नित्य लीला प्रविष्ट विष्णुपाद अष्टोत्तर सतसमाद भक्ति वेदांत स्वामी महाराज एवं नित्य लीला प्रविष्ट विष्णुपाद अष्टोत्तर भक्ति वेदांत तीर्थ गोस्वामी महाराज परम पूज्यपाद परिब्राजक महाराज परम पूज्यपाद श्री माधव गोस्वामी महाराज एवं अन्यान्य सन्यासीबृंद मातृवृंद गुरुकृत सज्जनवृंद हरिकथा पिपासु श्रोतृवृंद मातृवृंद सवार चरणे अमार यथाथ दंडवत प्रणाम स्वीकार अमरा सोलक्रोश धाम अभिन्न वृंदावन आत्म नवद्वीप परिक्रमा करते करते যেখানে এসে উপস্থিত হয়েছি এই হল মধুদ্রুম ধাম মধুদ্রুম দেশ এটাকে অভিন্ন অযোধ্যা বি বলা হয় আবার বৃন্দাবনের বৃন্দাবন স্থিত এখানে ভান্ডির বড় বলা হয় ভান্ডির বন বলা হয় আপনারা শ্রবণ করলেন এই স্থানে মহাপ্রভু কত সুন্দর সুন্দর লীলা আদি করেছেন বিশেষ করে এই স্থানে বৃন্দাবন দাস ঠাকুরের পাঠ বাড়ি বলা হয় এইখানে রয়েছে নারায়ণের উচ্ছিষ্ট ভাজন নারায়ণী চৈতন্যের উচ্ছিষ্ট ভাজন তার গর্ভে জন্মিলা শ্রীদাস বৃন্দাবন তার কি অদ্ভুত চৈতন্য চরিত বর্ণন যাহার শবনে শুদ্ধ কৈল ত্রিভুবন নিতাই গৌর প্রেমানন্দে শ্রীমদ ভাগবত কৃষ্ণ দৈবান বেদ ব্যাস আর চৈতন্য চৈতন্য চরিতে যে ব্যাস বলা হয় এই বৃন্দাবন দাস ঠাকুরকে বলা হয় এই বৃন্দাবন দাস ঠাকুর তিনি মহাপ্রভুর অত্যন্ত প্রিয় পাত্রী নারায়ণী দেবীর গর্ভে তিনি জন্মগ্রহণ করেন এই নারায়ণী যখন ছোট ছিলেন শ্রীবাসের ভাতুষপুত্রী নারায়ণী যখন ছোট ছিলেন তখন চৈতন্য মহাপ্রভু তাকে উচ্ছিষ্ট প্রদান করতেন আর নারায়ণী দেবী নিত্য প্রত্যহ গঙ্গা জল নিয়ে আসতেন মহাপ্রভু সেই গঙ্গা জলে আবার স্নানও করতেন এই সমস্ত কথাগুলো শাস্ত্রের মধ্যে বর্ণন করা রয়েছে এইখানে বৃন্দাবন দাস ঠাকুর তিনি প্রথমে চৈতন্য মঙ্গল গ্রন্থ রচনা করেন কিন্তু যখন তিনি দেখলেন যে রচন দাস ঠাকুর যে গ্রন্থ রচনা করেছেন চৈতন্য মঙ্গল তিনি আবার সেই গ্রন্থের নাম পরিবর্তন করে নাম রাখলেন শ্রী চৈতন্য ভাগবত এই আমাদের গৌড়ীয় সম্প্রদায়ের মধ্যে দুইটি গ্রন্থই বিশেষ আমাদের রয়েছে একটা চৈতন্য চরিতামৃতম আর একটা হচ্ছে চৈতন্য ভাগবত যদ্যপি চৈতন্য মহাপ্রভুর জীবন চরিত এবং তাঁর লীলা আদি কথা জানতে হলে অনেক গ্রন্থ আমাদের অধ্যয়ন করতে হয় কেবল কিন্তু তথাপি এই দুইটি গ্রন্থ গৌড়ীয় সমাজের বিশেষ করে রয়েছে চৈতন্য ভাগবত এবং চৈতন্য চরিতামৃতম এই যখন তিনি যখন এই গ্রন্থকে বৃন্দাবন দাস ঠাকুর যখন এই চৈতন্য মঙ্গল গ্রন্থ আদি লিখেন তিনি তার নিত্যানন্দ প্রভুর ভাবে এত তিনি আবিষ্ট হয়েছিলেন তিনি এই গ্রন্থে প্রায় অধিকাংশ রূপে নিত্যানন্দ প্রভুর
মহিমা তিনি বর্ণন করেছেন। কিন্তু গ্রন্থ দেখে যখন তিনি দেখলেন গ্রন্থ বৃহদাকার হয়ে গেল, তখন তিনি আবার অল্প করে মহাপ্রভুর লীলা তিনি সেখানে প্রকাশ করেন। আবার পরবর্তীকালে কৃষ্ণদাস কবিরাজ গোস্বামী তিনি বলেছেন যে আমি চৈতন্য বৃন্দাবন দাস ঠাকুরের যে উচিত তিনি যেগুলো ছেড়ে দিয়েছেন সেইগুলোকে তিনি আবার চৈতন্য চৈতামৃত গ্রন্থের মধ্যে তিনি লিপিবদ্ধ করেন। বিশেষ করে মহাপ্রভুর যে দিব্য উন্মাদ আদি ভাব, যে সন্ন্যাসের পরবর্তী যে লীলা আদি কথা তিনি বিশেষভাবে সেগুলো বর্ণন করেছেন। কেন কি মহাপ্রভুর লীলাকে আবার দুই ভাগে ভাগ করা হয়। একটা হচ্ছে চৈতন্য মহাপ্রভু লীলাকে বলেছে বাল্যকাল থেকে তার সন্ন্যাসের আগে পর্যন্ত লীলা, আবার সন্ন্যাস থেকে তার অন্তর্ধান লীলা। মহাপ্রভু দুইটি লীলার কথা বলা হয়েছে। একটাকে বলা হয় যে চৈতন্য চৈতন্য মহাপ্রভু গৃহস্থ লীলা, আর একটা হচ্ছে সন্ন্যাস লীলা। তিনি জগতের মধ্যে ৪৮ বছর জগতের মধ্যে প্রকটিত ছিলেন, তার ২৪ বছর তিনি গৃহস্থ লীলা আদি করেন, তারপরে ২৪ বছর তিনি সন্ন্যাস লীলা আদি প্রকাশিত করেন। এই সকল ভাবে এই কথাগুলো আমাদের আচার্যগণ বলেছেন। তাই চৈতন্য ভাগবত এবং চৈতন্য চৈতামৃত গ্রন্থ সম্পূর্ণ রূপে অধ্যয়ন করলে পর চৈতন্য মহাপ্রভুর পুরা আমরা লীলাগুলো জানতে পারব। তথাপি পরবর্তীকালে অনেক আচার্যগণ মহাপ্রভুর অনেক লীলা কথা আদি বর্ণন করেছেন। এই জন্য আবার বলা হয়েছে এই স্থানকে অভিন্ন অযোধ্যা বলা হয়। আপনারা শ্রবণ করলেন এইখানে কৃষ্ণ ত্রেতা যুগে ভগবান রামচন্দ্র বনবাসের সময় এইখানে তার পত্নী মা সীতা দেবী এবং ভাই লক্ষ্মণকে নিয়ে এই স্থানে আসে। কিছু সময় এখানে তিনি বিশ্রাম আদি করেন এবং বনবাস জীবন যাপন করেন। কোন সময়ে ভগবান রামচন্দ্র তার লীলা আদি স্মরণ করে তিনি কখনো তখন তিনি মন্দ মুস্কান করছেন, হাসছেন। তখন সীতা দেবী বললেন যে আপনি কেন হাসছেন? তখন রামচন্দ্র বললেন আমার এই রামলীলার পর আমি তাপর যুগে কৃষ্ণলীলা প্রকাশ করব। সেই কৃষ্ণলীলার কথাগুলো স্মরণ করছি যে মুনি পুত্রগণ কিভাবে সেখানে আদি লীলা আদি করে সেই চিন্তানগুলো করছি। তারপরে বললেন রামচন্দ্র বললেন আমার এই তাপর লীলার পর তারপরে আমি গৌর লীলা প্রকাশ করব। কলিযুগে আমি গৌরাঙ্গ রূপে লীলা আদি প্রকাশ করব। সেই গৌরাঙ্গ লীলার মধ্যে আমার একটা বিশেষ থাকবে যে গৌরাঙ্গ লীলার মধ্যে আমি তখন সেখানে সন্ন্যাস লীলা প্রকট করব। এখন বলছেন কি যেমন কৃষ্ণ লীলাতে তিনি সেখানে তিনি অনেক প্রকার মধুর মধুর সম্ভবময় লীলা আদি প্রকাশ করবেন, আর গৌর লীলাতে সেখানে বিপ্রলম্বময় লীলা আদি প্রকাশ করবেন। এইগুলো তিনি সংক্ষেপে বর্ণন করলেন এবং তার দ্বারা তিনি দেখালেন যে প্রেমের যে দুইটি দিক রয়েছে, একটা হচ্ছে মিলন বা সম্ভোগ, আর একটা হচ্ছে বিপ্রলম্ব বা বিরহ। তাই আমাদের আচার্যগণ বলেছেন নবিনা বিপ্রলম্বে ন সম্ভোগ পুষ্টি মশ্রুতে, বিপ্রলম্ব ছাড়া মিলনের সেখানে পরিপুষ্ট হয় না। এই বিপ্রলম্ব বা বিরহ হল মিলনের পরিপুষ্ট কারক বলা হয়। যতই আমাদের বিরহ হবে ততই মিলনের তত আমাদের উৎকর্ষতা থাকবে। তাই আমাদের রূপগোস্বামী পাদ ভক্তি রসামৃত সিন্ধু এবং উজ্জ্বলিনী গ্রন্থ আদির মধ্যে এই প্রেমের যে সুন্দর উৎকর্ষতা দেখিয়েছেন। আবার উজ্জ্বলিনী গ্রন্থের মধ্যে বিরহ চার প্রকারের বিরহ এবং চার প্রকারের মিলন সেখানে দেখানো হয়েছে। পূর্বরাত মান প্রবাস আর প্রেম বৈচিত্র্য, এগুলো হচ্ছে বিরহের কথা বলা হয়েছে। আবার সেরূপ মিলনের কথা সে বলা হয়েছে, চার প্রকারের মিলনের সেখানে রয়েছে। এই সকল করে অন্তমে ৩২ প্রকারের বিরহ আর ৩২ প্রকারের মিলনের সেখানে জিনিসগুলো দেখানো হয়েছে।
এইভাবে প্রায় 64 প্রকারের মিলন আর বিরহের সেখানে কথাগুলো আমাদের শাস্ত্রের মধ্যে বর্ণন করা হয়েছে। সময় সংক্ষেপ হওয়ার জন্য সেগুলো আমরা আলোচনা করছি না, কিন্তু এগুলো সুন্দর ভক্তি জগতে প্রবেশ করতে হলে এই সকল বিরহ আর মিলন কিভাবে আমাদের হৃদয়ের মধ্যে প্রেম আদি উৎপন্ন করে সেইগুলো আমাদের শাস্ত্রকারগণ বিশেষ করে শ্রীল রূপ গোস্বামী পাদ মহাপ্রভুর কৃপাতে তিনি সেই প্রকাশিত করেছেন। এই জন্য বলা হয়েছে শ্রী চৈতন্য মনোভীষ্টং তাপিতং যেন ভূতলে স্বয়ং রূপ তদা মজ্জং দদাতি সবদান্তিকম নক্তম দাস ঠাকুর প্রেম ভক্তি চন্দ্রিকার গ্রন্থের মধ্যে রূপ গোস্বামীর মহিমা বর্ণন করার সম্মুখে তিনি বলেছেন যে চৈতন্য মহাপুরুষের মনোভীষ্ট কি ছিল, সেই সকল মনোভীষ্টকে শ্রীল রূপ গোস্বামী পাদ তিনি তার গ্রন্থের মধ্যে বিভিন্ন গ্রন্থের মধ্যে প্রকাশিত করেছেন। এই সকল লীলাগুলির কথা এখানেও বর্ণন করা হয়েছে। গুরুদেব যখন এখানে আসতেন তিনি বিশেষ করে রামলীলার কথা তিনি এত সুন্দর রূপে বর্ণন করতেন সমস্ত শ্রোতাগণ মনমুগ্ধ হয়ে যেতেন এবং সকলের চোখ থেকে জল পড়ত, সকলেই ক্রন্দন করতেন। বিশেষ করে আমাদের ত্রিবিক্রম গোস্বামী মহারাজ যিনি বৈদান্তিক ছিলেন মহা ছিল গুরুদেবের মুখারবিন্দ থেকে এইখানে রামলীলার কথা আদি শ্রবণ করে তিনিও কান্নাকাটি করতেন। এই সকল কথাগুলো অনেক কথা রয়েছে আর নিকটে আপনারা দর্শন করেছেন সারঙ্গ মুরারির স্থান রয়েছে। সারঙ্গ ছিলেন মহাপ্রভুর অত্যন্ত প্রিয় পাত্র, তিনি বৃত্ত হয়ে গিয়েছিলেন, তিনি শিষ্য আদি করেন নাই। যখন বৃত্ত হয়ে গেছেন তখন মহাপ্রভু নিজেই বললেন সারঙ্গ তুমি একটা তো শিষ্য করো, কেন একজন শিষ্য করলে তোমার একটু গরম জল নিয়ে আসবে বা একটু আসনটা দিয়ে দিবে বা একটু রান্না করে দিবে। এখন সারঙ্গ বললেন কলিযুগে শিষ্য পাওয়া খুব কঠিন, শিষ্য কাকে বলে? তাই শাস্ত্রের মধ্যে বলা হয়েছে শিষ্য শব্দের ধাতু, যিনি গুরুর বাক্য তিনি স্বীকার করেন, গুরুর সমস্ত প্রকারে যে শাসনকে তিনি স্বীকার করে অবনত মস্তকে ধারণ করেন তিনি হলেন শিষ্য। তাই এই কলিযুগের শিষ্য তো পাওয়া যাবে না, তাই তিনি বললেন আমি শিষ্য করব না। কিন্তু মহাপ্রভু বারবার বললেন সারঙ্গ একটা তো শিষ্য করো, তখন বললেন কি কাল প্রাতঃকালে গঙ্গা স্নান করতে গিয়ে যাকে ডাকবে তাকেই তুমি মন্ত্র দিয়ে দিবে আর সেই তোমার শিষ্য হয়ে যাবে। এখন সারঙ্গ কি করলেন পরবর্তী দিন এই গঙ্গাতে এলেন, নিকটে গঙ্গা, তখন এইখানে গঙ্গা খুব সন্নিকটে প্রবাহিত হতো, এখন একটু গঙ্গা যেন দূরে চলে গিয়েছে, তখন এই গঙ্গা সন্নিকটেই ছিল। এখন সারঙ্গ কি করছেন নাম স্নান করতে গিয়েছেন, ব্রহ্ম মুহূর্ত ছিল তখন, একটু একটু অন্ধকার ছিল, তখন তিনি গঙ্গাতে স্নান করছেন, দেখলেন কি একটা মৃতদেহ জলের মধ্যে ভেসে যাচ্ছে। এখন সারঙ্গ কি করলেন সেই মৃতদেহটাকে নিয়ে এসে তার কানের মধ্যে মন্ত্র দিয়ে দিলেন, কৃষ্ণ মন্ত্র দিয়ে দিলেন, তার সঙ্গে সঙ্গে সে জীবিত হয়ে গেল। এখন জীবিত হওয়ার সঙ্গে সঙ্গে গ্রামের মধ্যে হল্লা হয়ে গেল যে যে মৃত ব্যক্তি জীবিত হয়ে গিয়েছে। এখন সকলেই এসে দেখলো কি না, তাকে জিজ্ঞাসা করলো তার নাম কি, তার নাম ছিল মুরারি, মুরারি নাম ছিল। এখন অ্যাকচুয়ালি কি হয়েছিল, এই মুরারিকে সাপ কেটে দিয়েছিল। সাপ কাটলে আমাদের বাংলায় বলা হয় সাপ কাটলে তাকে ওই কলার ভেলা তৈরি করে তাই জলের ভাসিয়ে দেওয়া হয়, হতে পারে যে কখনো জীবিত হয়ে যায়। সেই জন্য যখন মুরারি যখন ওই মারা গিয়েছে সাপের দংশনে, তখন তার শরীরটাকে এই কলার ভেলার মধ্যে ওই জলের মধ্যে গঙ্গা জলের মধ্যে দিয়ে দিয়েছে। এখন যখন সারঙ্গতে মন্ত্রের এত প্রভাব, সেই মন্ত্রের প্রভাবে তাকে জীবিত করে দিয়েছে। তখন তার মাতা পিতা সকলেই এসে বললো তুমি বাড়িতে চলো। তখন মুরারি কি বললেন যে সে বাস্তব আমার মাতা পিতা কে না, এই সারঙ্গ, সেই সে পরম বন্ধু, সেই পিতা মাতা শ্রীকৃষ্ণ চরণে যেই প্রেম ভক্তি দাতা বাস্তব আমাদের মাতা পিতা কে, যিনি আমাদের হৃদয়ের মধ্যে
কৃষ্ণ ভক্তি কৃষ্ণ প্রেম সঞ্চার করেন। সেই মুরারি বললেন, আপনাদের শরীরের সঙ্গে আমার সম্বন্ধ ছিল, কিন্তু আমার গুরুপাদ বধু আমাকে হৃদয়ের মধ্যে প্রেম সঞ্চার করে পুনর্জীবিত করেছেন, আমি আমার গুরুদেবকে ছেড়ে কোথাও যাব না। তাই সেই মুরারি সারঙ্গের সঙ্গে থাকতেন, এই জন্য বলা হয় গুরুর আর শিষ্যের নাম একসঙ্গে যোগ হয়ে বলা হয়েছে সারঙ্গ মুরারি। এই সারঙ্গ কই সাধারণ ব্যক্তি ছিলেন না, মহাপ্রভুর অত্যন্ত প্রিয় পাত্র। ওইখানে আপনারা দর্শন করলেন, ওইখানে একটা বকুল বৃক্ষ ছিল, ওই বকুল বৃক্ষের কাছে আপনার দীর্ঘা যে দেখেন সারঙ্গ ওই একটা ডাল রোপণ করে বিশাল বৃক্ষের বৃক্ষের পরিণত করে দিয়েছিলেন। আবার সারঙ্গে এমন এমন ছিলেন, তিনি হচ্ছে বিশাল ওই গাছের যে ডাল, মোটে মোটে ডালকে নিয়ে তিনি উঠিয়ে তিনি বংশীর মতো বাদন করতেন। মহাপ্রভুর সময়কালে মহাপ্রভুর যত পরিকর আদি ছিলেন তাদের প্রভাব অত্যন্ত প্রভাবশালী ছিলেন। তারা তারা কিভাবে তারা জগতে এসে আমাদের তিনি প্রেম প্রচার করেছেন তা ভাষার দ্বারা বর্ণন করা যায় না। এই জন্য আমরা প্রথমে সারঙ্গ মুরারির স্থান দর্শন করলাম, তারপরে আমরা এসে এখানে এলাম। আর রাস্তার আসার সময় আমরা আর ওখানে জন্মমুনির যে আশ্রম ওখানে আমরা দর্শন করলাম, যে স্থান ভগীরথ গঙ্গাকে যখন তিনি এইখানে নিয়ে আসেন তখন গঙ্গার জলের জলের দ্বারা কোষাকুষি সব চলে গেল। তখন ঋষি কি করলেন, ওই তিনি জলটাকে পান করিলেন আর জলটা তার পেটের মধ্যে চলে গেল। এখন ভগীরথ ঘুরে দেখলেন তো গঙ্গা কখন আসছে না, তখন তিনি আবার এলেন ওই ঋষির কাছে প্রার্থনা করলেন। তখন ঋষি কি করলেন, এই জানু কেটে তিনি গঙ্গাকে প্রবাহিত করেছিলেন। এই জন্য গঙ্গার এক নাম বলা হয় জাহ্নবী বলা হয়। এই জন্য এই সকল অনেক কথাগুলি রয়েছে, বৈষ্ণবগণ আরো কথা বর্ণন করবেন। আমি এই বলে আমার বক্তব্যকে এখানে সমাপ্ত করছি। হরে কৃষ্ণ। দেব গৌরাঙ্গ মোড় সাকী জামতলা থেকে যিনি এসেছেন বিমল হালদারের স্ত্রী, যদি কেউ এখানে থাকেন বিমল হালদারের স্ত্রী সাকী দেব গৌরাঙ্গ মোড় জামতলা। বিমল হালদার অত্যন্ত অসুস্থ, আপনার বাড়ি থেকে ফোন এসেছিল আপনাকে এক্ষুনি যাওয়ার জন্য ওরা অনুরোধ করেছে। যদি বিমল হালদারের স্ত্রী এখানে থেকে থাকেন সঙ্গে সঙ্গে জামতলা চলে যান। আপ লোগোনে বনমা এসে শ্রবণ কিয়া গঙ্গা কী মহিমা, এক বার মে যা রা থা দুর্বাসা এক বৃদ্ধ ব্রজবাসী মিলে, বলে বাবা মঠ মে রহতে কিছু সমঝতে হো, পতা নেই কি সমঝতা নেই গুরুজি রখ দিয়া রহ গিয়া, বলে শ্লোক কা অর্থ বতা সকতে হো, বলে বতাইয়ে, বতায়া পরস্ত্রী দর্শনে পুণ্যম স্পর্শনে পাপ নাশনম চুম্বনে পরমানন্দম আলিঙ্গনে মোক্ষদায়কম। অর্থ জানতে বলিয়ে তো মাই থা জানতা নেই সব ব্যস্কুট হ্যাঁ, সাধারণ রূপ মে ইসকা অর্থ হতা হ্যা দূসরে কা স্ত্রী কো দর্শন করনে পর পুণ্য হতা হ্যা, উনকো স্পর্শ করনে পর আনন্দ হতা হ্যা, চুম্বন করনে পর পরমানন্দ হ্যা, আলিঙ্গন করনে পর মোক্ষ প্রাপ্ত হতা হ্যা, সাধারণ অর্থ হ্যা। লেকিন আপ যো কহ রে হ্যাঁ ইয়ে গঙ্গা জি কে লিয়ে হ্যাঁ, ক্যা হ্যাঁ পর স্ত্রী দর্শনে পুণ্যম, গঙ্গা জি সাধারণ স্ত্রী নেই হ্যাঁ, ক্যা হতা হ্যাঁ গঙ্গা জি কা দর্শন করলে পর পুণ্য হতা হ্যাঁ, স্পর্শনে পাপ নাশনম গঙ্গা জি কা স্পর্শ করলে পর পাপ নষ্ট হতা হ্যাঁ, চুম্বনে পরমানন্দম আচমন করলে পর বহুত আনন্দ হতা হ্যাঁ, আলিঙ্গনে মোক্ষদায়কম এসে ডুবকি লাগা আলিঙ্গন হুয়া এক মোক্ষ ক্যা হ্যাঁ প্রেম প্রাপ্তি হতা হ্যাঁ, গঙ্গা যমুনা কে লিয়ে দোনো কে লিয়ে ব্যবহার হতা হ্যাঁ। বাবা তুমি তো বহু পৌঁছে হুয়ে হো, আমি দেখতে না পড়েগা না কিসকে সাথ মে রাহা, যা বোলা গুরুজি কা নাম বোলা, বলে হ্যাঁ হ্যাঁ বহুত আচ্ছা হ্যাঁ, বলে মুঝে সোচা থা মে কি আপ লোক কুছ বতা নেই পায়েন, আর মে পূজ্য বা সিদ্ধান্ত মে অনুরোধ করতা হুঁ স্থান কি মহিমা কু শ্রবণ করায়েন।
बोले सचिनंदन गौर हरि की। ज्ञान तिमिरंदस्य ज्ञानंजन शलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः। श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौर भक्त। बोलो एक बार सभी बोलो, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम राम राम। दोनों महाराज ने सब कुछ सुना दिया, कुछ बचा ही नहीं, हमारे लिए छोड़ा ही नहीं। हाँ, इसलिए माधव महाराज जी पहले बोल रहे थे, माधव महाराज जी कह रहे थे आप कथा बोल दो, तो श्लोक याद आ रहा था, गेलो जे माइक ना आशी गे यार देवे माधव की उपाय। और उसके बाद पेलो जे माइक ना छाड़ी को आर एबे माधव की करा जाए। गुरु वैष्णव के अनुगत में श्री नवदीप धाम परिक्रमा करते करते हम लोग यहाँ पर जब आए, अभी हम लोगों ने सुना यहाँ पर त्रेता युग की कथा, द्वापर युग की कथा और कलयुग की कथा का वर्णन आया, महाराज लोगों ने बताया, उसको थोड़ा सा स्पर्श करता हूँ। उन्होंने बताया कि अभिन भांडीर वन जहाँ पर पूजावटी श्री कृष्ण ने अग्नि का पान किया, जब श्री कृष्ण अग्नि का पान कर रहे हैं तो अपने सारे सखाओं को कह रहे हैं नेत्र बंद करो। क्यों नेत्र बंद करो, किसलिए बोला नेत्र बंद करो, बोलते इसलिए एक दिन गोकुल महावन में माटी क्या खाली, सारे सखाओं ने जाकर मैया को शिकायत लगा दी कि कन्हैया ने माटी खाली, और उसके बाद मैया का शासन प्राप्त हुआ। इन्होंने यदि जाकर बोल दिया कन्हैया ने अग्नि खाली तो पता नहीं फिर मैया क्या करेगी, इसलिए बोले नेत्र बंद करो। तो इस प्रकार अभिन्न भांडीर वन, दूसरा बताया श्री राम जी की लीला से, ये अभिन्न अयोध्या है। चैतन्य चेतामृत में कविराज गोस्वामी कह रहे हैं वैकुंठ आदि ये लीला नाही प्रचार, से लीला कोरिबो जाते मोर चमत्कार। वैकुंठ आद्य अर्थात वैकुंठ में या अयोध्या साकेत में या फिर श्री गोलोक में भी जिन लीलाओं का विस्तार नहीं हुआ या फिर भाव रूप में ही रही, उन लीलाओं को यहाँ पर आकर विस्तार करेंगे और उसका आस्वादन करेंगे। इसलिए श्री राम जी की लीला में गुरु जी से श्रवण किया। पहली बात तो श्री राम जी की लीला में प्रेम क्या वस्तु है, वो भरत और राम जी के मिलाप के द्वारा उसका गुरुजी वर्णन करते थे कि वास्तव में प्रेम किसको कहते हैं। ढाई अक्षर प्रेम का पढ़े सो पंडित भय। और फिर प्रेम के जो दो पहलू अभी अपने सुन रहे थे हम लोग, मिलन और विप्रलम भाव। इसलिए रावण का साहस नहीं जो सीता को हरण, श्री राम जी की स्वरूप शक्ति को हरण करके ले जाए, रावण का साहस नहीं, ना देवता ना असुर भगवान की स्वरूप शक्ति को स्पर्श कर सकते हैं। ब्रह्मा जी ब्रज में आए और सखाओं को बछड़ों को चुरा कर ले गए, लेकिन श्री कृष्ण के जो सखा उनको स्पर्श करने का ब्रह्मा जी का अधिकार नहीं, वहां पर छाया सखा को ही ब्रह्मा जी चुरा कर ले गए। दूसरी ओर रावण भी छाया सीता को ही हरण करके ले गई, और लंका में सीता जी कौन से स्थान पर बैठकर विलाप कर रही हैं, कौन से स्थान पर, वो थे अशोक वाटिका, उसका नाम ही अशोक वाटिका है जहाँ पर शोक नहीं है। सीता जी वहां पर शोक नहीं मना रही, वह अशोक है। और यहाँ पर श्री राम जी सीता के विरह में, श्री सीता जी के विरह में सीते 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 कह के उच्चारण कर रहे हैं, और वहां पर सीता जी राम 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 उच्चारण कर रही हैं, विप्रलम भाव का आस्वादन कर रही हैं, क्योंकि विप्रलम भाव ऊपर से कष्टदायक अवश्य लगता है परंतु भीतर आनंद से भरा पड़ा है। जैसे चैतन्य चेतामृत में वर्णन आया, ए मात्र दिने दिने स्वरूप रामानंद सने निज भाव करे न विदित, भारे विषय ज्वाला होए भीतरे आनंदमय कृष्ण प्रेम अद्भुत चरित्र। कृष्ण प्रेम का एक अद्भुत चरित्र ऐसा है कि बाहर से ऐसा लगता है विष ज्वाला, लेकिन भीतर में आनंद से भरा पड़ा है, आनंद से भरा पड़ा है।
तो ऊपर से भले ही विप्रलम्ब भाव है, लेकिन उसी विरह, विरह का अर्थ ही क्या है, विशेष रूपेण रह, विशेष रूप से मिलन, इसका आस्वादन करते हैं। श्री राम लीला में भी इसका आस्वादन हुआ, श्री कृष्ण लीला में भी इसका आस्वादन हुआ। श्री कृष्ण द्वारका चले गए और गौर लीला में तो परिपूर्ण मात्र में वही विष अमृत एकात्र मिलन, एक ऐसा पात्र जिसमें विष और अमृत मिला हो, उसकी तुलना किससे की गई, बोले सचिनंदन श्री गौर हरि श्री चैतन्य महाप्रभु जी से। इतना घनिष्ठ मिलन है कि राधा कृष्ण मिले तनो है, लेकिन उतना ही तीव्र विरह का स्वादन, विप्रलम्ब भाव का स्वादन करते हैं। इसलिए श्री वृंदावन दास ठाकुर नित्यम प्रभु और महाप्रभु की महिमा का एक साथ ही वर्णन करते हुए ये बात को प्रतिष्ठा करने के लिए किए कि दोनों में कोई भेद नहीं, एक ही स्वरूप, दोनों भिन्न मात्र काय, आद्य काय स्वरूप कृष्ण लीला सहाय। श्री गौर नित्यानंद प्रभु में कोई भेद नहीं, जैसे कृष्ण बलराम में कोई भेद नहीं। श्री रूप गोस्वामी जी ने भक्ति साम सिद्धों में ऐसे कितने श्लोक उद्धृत किए भागवत जी से, जहाँ पर कृष्ण बलराम की महिमा एक साथ ही वर्णन की गई। और उसी श्रृंखला में श्री वृंदावन दास ठाकुर जो कि अभिन्न व्यास जी हैं, उन्होंने भी अजानुलंबित तो भुजो कनक वधातो संकीर्त ने कपित्रो कमलायताक्षो विषम वरो दुज वरो युग धर्म पालो वंदे जगत प्रिय करुणावतारो। माँ प्रभु नित्यम प्रभु के स्वरूप का वर्णन कर रहे हैं, रूप का वर्णन, कि अजान लंबी तो भुजो, दोनों की भुजा घुटनों तक लंबी, ये महापुरुष के लक्षण है। वंदे महापुरुष ते चरणार विंदम, अजान लंबी तो भुजो कनक वदातो, दोनों का वर्ण कैसा है, वो ते तप्त कांचन स्वर्ण वर्ण है। क्यों? क्योंकि है तो ये विषय विग्रह, लेकिन इस समय आश्रय विग्रह के भाव में विभावित होकर एक विशेष कारण से इस जगत में करुणया अवतीन कलो, वो करुणा को करुणा के साथ अवतीन हुए और उस करुणा का ही प्रसार करने के लिए कनक अवदातो। क्यों? क्योंकि जिस भाव को श्री कृष्ण आस्वादन करना चाहते हैं, वो राधा जी का जो मदनाख्य महाभाव जिसका स्वादन करने है, उस आस्वादन के लिए वो श्याम वर्ण उपयुक्त नहीं है। श्री रूप गोस्वामी जी उज्ज्वल मणि में जितने हमारे रस हैं, ब्रज के जो चार मुख्य रस हैं, उनके वर्ण का वर्णन करते हैं। दास्य रस चितकवरा, सख्य रस हल्का सा लाल, वात्सल्य रस घनीभूत लाल और मधुर रस श्याम। इसलिए श्री कृष्ण श्याम वर्ण के हैं, क्योंकि वो सभी रसों में जो समाहित जो मधुर रस, उसका स्वादन करते हैं। लेकिन राधा रानी जिस प्रेम का स्वादन करती हैं, उसके लिए तप्त कांचन वर्ण अत्यंत अनिवार्य है, कंपल्सरी है। इसलिए श्री कृष्ण ने मात्र भाव नहीं, कांति की भी अभिलाषा की, मुझको अपने भाव और कांति दोनों प्रदान कीजिए। वो भाव का स्वादन उस कांति के बिना संभव नहीं है। क्यों? ये मदनाख्य महाभाव और इसका वर्ण क्या बताया, वो थे तप्त कांचन। इसलिए महाप्रभु जी और नित्यम प्रभु दोनों कनक अवदातो संकीर्तने कपित्रो कमलायताक्षो, दोनों के नेत्र कैसे हैं, वो थे कमल के समान। और कमल के समान नेत्रों का अर्थ है लंबे लंबे, छोटे छोटे नेत्र नहीं, लंबे लंबे। वो थे लंबे नेत्र किस लिए, वो थे आगे के भक्तों को, पीछे के भक्तों को और दूर के भक्तों को और उससे भी दूर भक्तों को बड़े आराम से, बड़े प्यार से, प्रेम से वो देख सके। संकीर्त ने कपित्रो, इसकी बहुत व्याख्या है, मैं तो बिल्कुल सार रूप में बता रहा हूँ। संकीर्त दोनों नहीं, इस संकीर्तन यज्ञ का क्या किया, संस्थापक है दोनों ही, श्री नित्यम प्रभु और श्री महाप्रभु जी। इसलिए श्री वृंदावनदास ठाकुर जी ने एक श्लोक में ही दोनों इस प्रकार से वर्णना की है। और अभी अभी जन्नू द्वीप से हम लोग आ रहे हैं, जहाँ पर सगर राजा के पुत्र जिन्होंने कपिल भगवान के क्रोध के कारण नहीं, ऐसा कदापि संभव नहीं हो सकता कि कपिल मुनि ने क्रोध के कारण इक्षन के द्वारा देखकर उनको भस्म किया, ये वैष्णव अपराध के कारण हुआ है, उनके कोई क्रोध नहीं था।
लेकिन सगर महाराज के पुत्र जहाँ पर भस्म हो गए और ये मंत्र में ये पता लगा कि गंगा जी के माध्यम से, गंगा जी के स्पर्श से उनका उद्धार होगा, इसलिए उनके वंश में उनके पुत्र सपुत्र इत्यादि परंपरा में अंशुमान दिलीप इत्यादि ने गंगा जी को लाने का प्रयास किया, लेकिन गंगा जी नहीं आई। लेकिन तब फिर भगीरथ जी ने जब तपस्या की तो गंगा जी आने के लिए तैयार तो हुई, परंतु गंगा जी के मन में दो संशय थे। एक संशय तो ये, मैं बड़े वेग से आऊंगी, कौन मुझको धारण करेगा, कोई ऐसा उपयुक्त पात्र हो जो मेरे इस वेग को धारण कर सके, नहीं तो मैं पाताल लोक चले जाऊंगी। इसलिए उस उपाय के लिए श्री महादेव जी से प्रार्थना की गई, क्योंकि शंकर मौली वही महादेव जी अपने मस्तक पर गंगा जी को धारण कर सकते हैं। और एक बहुत बड़ा संशय गंगा महारानी का ये था कि मैं जब प्रवाहित होंगी, इस कलयुग के जीव मेरे जल में स्नान करेंगे, वे अपने पापों को मुझ में छोड़ देंगे, वे तो पवित्र हो जाएंगे, लेकिन मैं अपवित्र हो जाऊंगी, मेरा क्या होगा। तब भागीरथ जी ने कहा, हे गंगे, जिस जल में संसारिक पापी लोग स्नान करेंगे, उसी जल में फिर सन्यासी जो महापुरुष शुद्ध भक्त वे भी स्नान करेंगे और आपको पवित्र करेंगे। इससे क्या पता लगता है, गंगा परश है पश्चात पवन और दर्शन पवित्र करो यही तुम्हारा गुण। गंगा जी में डुबकी लगाने पर तब कोई पवित्र होगा, और वो भी भावना के साथ करे तो होगा, लेकिन वैष्णव के दर्शन मात्र से ही सब पवित्र हो जाते हैं। जो गंगा जी के भी अपवित्रता को तीर्थ कुर्वंती तीर्थानी, जो तीर्थों को भी पवित्र करने वाले हैं ऐसे महापुरुष के दर्शन के द्वारा। और गौर परिकर, जितने महाप्रभु के गौर परिकर, वे सभी उसी प्रकार से सारे को प्रमाण तरित शक्ति धरे जने जने सबको पवित्र करने वाले। और उसी श्रृंखला में सारंग मुरारी जी की कथा को हमने श्रवण किया, बोलते दीक्षा काले भक्त करे आत्म समर्पण, सही काले कृष्ण करे तार आत्मसम। दीक्षा के समय में भक्त गुरु जी को आत्म समर्पण करता है और उसी समय कृष्ण के साथ आत्मसम हो जाता है। हम सबकी दीक्षा तो हो गई, अभी तक कृष्ण के साथ साक्षात्कार तो नहीं हो रहा, क्यों? क्योंकि अभी दीक्षा पूर्ण नहीं हुई, मंत्र प्राप्त हो गए हैं, लेकिन दीक्षा का प्रोसेस वह अभी पूर्ण नहीं हुआ। गुरु जी के चरणों की सेवा करते करते, वैष्णव की सेवा करते करते, और हमारे गुरुदेव तो विशेष रूप से परिक्रमा में कहते थे, सभी ब्रह्मचारी हो, सन्यासी हो व ग्रस्त हो।